समुंदर किनारे टहलते समय इस आदमी को एक अजीब सा अंडा मिला। उसने अंडे को ध्यान से देखा और महसूस किया कि जल्द ही इसमें से एक शार्क निकलेगी। वो अंडे को अपने साथ घर ले गया और कुछ ही दिनों में उसने अंडे के अंदर एक छोटे से शार्क को देखा जो धीरे धीरे बड़ा हो रहा था। जैसे ही शार्क अंडे से बड़ा होने लगा तो आदमी ने खोल को काट कर उसे बाहर आने का रास्ता बनाया। शार्क अपने नए घर में खुश था और पूरे जोश के साथ पानी में मस्ती कर रहा था। मगर समय के साथ जैसे जैसे वो बड़ा हो रहा था, आदमी ने उसे समंदर को लौटाना सही समझा, जहां अब वो आराम के साथ और भी बेहतर माहौल